दोस्तों, नमस्ते, प्रणाम। आप लोग कैसे हैं? अच्छे होंगे और हम लोग भी अच्छे हैं। आप लोग को स्वागत है मेरे यूट्यूब चैनल में। और अभी देखिए हम लोग को कितना ज़ोर से बारिश हो रहा है दोस्तों। देखिए बहुत ज़ोर से बारिश हो रहा है। और अभी मैं जा रही हूँ खाना बनाने के लिए। अभी चावल चुन रही हूँ। सुबह का नाश्ता हो गया है, अभी दोपहर का खाना बनाएंगे। ये दाल चढ़ा दिए हैं और सब्जी बनाएंगे। ये नाश्ता में उबाले थे आलू, वही बचा था। एक बैगन था और यही सब का सब्जी बनाएंगे। और आज लाइट नहीं है हम लोग को, लाइट सुबह से गायब है। सूखा सब्जी बनाए हैं।